ठीक हो गए तो मैं आधा पैसा रिटर्न कर दूंगा तुम्हारा। पहली सीटिंग में तुम्हें ठीक लग गया। ये बताइए सर, आप कहाँ से? मैं सहारनपुर से। सहारनपुर से। ये आपके कौन है? ये दोस्त हैं दोस्त हैं। जी। अच्छा, दोस्त लेके आई। तो सर ये हाथ जो कटा था आपका, कैसे कटा था? बचपन से कटे। बचपन से कटा था और बॉडी आपकी बहुत डैमेज हो गई। देखिए, हम थोड़ा सा दिखा रहे हैं, हमें दिखाना नहीं चाहिए इतनी तकलीफ में कि अगर हम इतना सा हाथ छूते हैं तो दर्द है, इनका पैर छू रहे हैं तो दर्द है, और ये चले और चल नहीं पाते हो, है ना? और ये सब दर्द है तुम्हारे, ये छू रहे हैं, ये सब दर्द है, ये बॉडी में, कोहनी में, ये सब दर्द है आपके, है ना? ये पूरी बॉडी में आपके दर्द है, ठीक है सर? आप भी टेंशन न लें, आप भी बिल्कुल ठीक होंगे, ठीक है? चलो, और ये हिला कम, ये दोनों तरफ जो हिले कम हिला, सीधे चलो, ऐसे चलो, इधर लो, ले ऐसे ऐसे चला करो, ऐसे चलो, चलते रहो, हैं? ये चलना फिरना कब से बंद है तुम्हारा, है? कुछ बोलो सही। अब ये छूने में दर्द तो नहीं आ रहा है? नहीं अब ये छूने में ये कम है बहुत। हैं? छूने में दर्द आ रहा है? नहीं कम है ये बहुत। हाँ कम है। अब तो ठीक हो जाओगे? मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप ठीक हो जाएंगे, मैंने पहले तय कर दिया। मैंने जो कहा नहीं ठीक हो गए तो मैं आधा पैसा रिटर्न कर दूंगा तुम्हारा। पहली सीटिंग में तुम्हें ठीक लग गया, क्योंकि तुम्हें ये ऐसे पके फोड़े जैसे दुख रहे हैं, तुम्हारे छूने नहीं दे रहे हैं, इसलिए मैंने वीडियो बनवाई। ठीक सर। ठीक है, आप ठीक हो जाएंगे।